वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शान से व्लॉग। तो आज का जो हमारा व्लॉग है, मेरे ऑफिस में ना ऑरेंज डे सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो उस पे बहुत ही मज़ा आया है। पूरा व्लॉग देखेंगे तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा। हमारा ड्रेस कोड वाइट, ग्रीन एंड ऑरेंज, और ये देख सकते हैं हमने ऑफिस को डेकोरेट भी किया है। आप पूरा व्लॉग देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है, तो कोई भी वीडियो मिस नहीं करना, कोई भी पार्ट आपने मिस नहीं करना। आप देखें, बहुत मज़ा आने वाला है। ये देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। माशाल्लाह से बहुत मज़े की डेकोरेशन की गई है। बहुत ही प्यारा सिस्टम है। आए हो मेरी जिंदगी में तुम बाहर बनके, आए हो मेरी जिंदगी